तो उधर एकदम एंड दिख रहा है ना आपको माउंटेन का, उससे भी थोड़े आगे तक है केव्स, वहां से लेकर प्लेस बामियान एंड आई फॉरगॉट द नेम ऑफ होटल, इट्स सो हार्ड, नूरबन कलाब। होटल में चेक इन कर लिया है, सामान रख लिया है और अब हम निकल रहे हैं हमारे बामियान के टूर के लिए। सो नाउ वी आर गोइंग टूवर्ड्स द ग्रेट बुद्धा ऑफ बामियान। वाओ, जो बामियान के बुद्धा हैं इनके बारे में सबसे पहले मैंने पढ़ा था आज से लगभग 3-4 साल पहले। या द मोन्यूमेंटल बुद्धा स्टैचूज ऑफ बामियान वर अंटिल द डिस्ट्रक्शन वन ऑफ द बेस्ट नॉन हिस्टोरिक कल्चरल साइट्स ऑफ अफगानिस्तान, कार्व्ड फ्रॉम द क्लिफ इन अर्ली 6th and 7th centuries AD. They date to era when Buddhism was dominant religion in the region and when Bamyan was important center on the network of trade routes between China, Europe, India and Central Asia. The Buddhas of Bamyan, jinka construction 6th se 7th century ke beech mein hua tha aur inka jo first description hai agar wo kisi book mein mila hai ya fir kahin pe mila hai, ek Chinese traveler tha Huang Zhang jab Bamyan aaye the tab unhone apni ek book mein likha tha ki jab wo Bamyan pahunche to दोनों बुद्धा हैं, मतलब कि यहाँ पर दो बुद्धा के स्टैचू हैं, एक वन इज 35 मीटर या 38 and 55, मतलब एक बुद्धा का स्टैचू है 38 मीटर का और दूसरा जो स्टैचू था वो था 55 मीटर का। तो वान जेंग ने जो अपनी बुक में ये लिखा हुआ था कि बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट किया हुआ था और बामियान इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट प्लेस इन द सिल्क रूट विच कनेक्ट्स चाइना, इंडिया, सेंट्रल एशिया एंड यूरोप। And this is the big one? Yeah, this is a big one. Yeah, and also it's under the construction. And now, first we go to the small Buddha. Yeah. And we can walk and to the top of the Buddha and come down from the other side. First, Taliban destroyed the first Buddha or the second Buddha in the beginning? This one. And why they destroyed it? Actually, on that time, you know, because the Taliban, they are so religious people. And these places for Buddhist people, they don't like to keep it safe, you know, but because of that they destroyed, because of that it was Buddhist religion. Sorry? How much time they took? I think in 1 week they destroyed. And first they tried to shoot with RPG. Yeah, but it was so strong, but they couldn't. Yeah. And then they tried to install some dynamites. Yeah, dynamites inside the, like they drill holes. Yeah. And there were some engineers also who helped destroying this. Yeah, Buddha. The Taliban. They had engineers. They had minister. They had everything. Yeah. They came just to destroy the Buddha. Yeah. जब औरंगजेब का राज आता है, औरंगजेब भी बामियान के ऊपर रूल करता था, क्योंकि भाई अफगानिस्तान वाज आल्सो अ पार्ट ऑफ मुगल एम्पायर। तब औरंगजेब ने भी यहाँ पर कैनन फायर किए थे, लेकिन उससे कुछ नहीं हुआ, उस टाइम भी बुद्धा डिस्ट्रॉय नहीं हो पाए थे। एंड इन 1940 हजारा किंग आल्सो ट्राई टू ब्रेक दिस बुद्धा। या जस्ट अ पार्ट ऑफ द लेग, ही ब्रोक द लेग एंड द फेस। या जापान या चाइना, and he visited the Bamyan and he wrote a book about Bamyan and he said in this place there is three big Buddha. One is the 38 meters and 55, and the one big Buddha is under the ground here, under the ground, like 300 meters. But the I think the government, they don't like to show it. Yeah, it's not, they cannot trust, you know. Yeah if they show it,
maybe after Taliban one try to destroy it again. So it's believed that there is one more Buddha down the ground. Yeah. Under the ground, yeah? Yeah, 300 meters. 300 meters. So is there an idea who was the king who built these monuments, who built these Buddhas? No idea. No idea. Okay. At that time, the religion of whole Afghanistan was Buddhism, yeah, or yeah. Zardus also. Yeah. After 7th century, yeah, the people, they become Islam, Muslim. Islam. It's like from Buddhist to Islam, yeah? Yeah. When the Arab, they attacked to Afghanistan. Okay. तो अभी हम जो स्मॉल बुद्धा के स्टैचू है उस पार्ट में एंटर हो गए हैं द वॉल इज फ्रॉम दैट टाइम आल्सो या या एंड यू कैन सी दीस आर द सम पार्ट ऑफ द बुद्धा बुद्धा द स्टैचू ऑफ द बुद्धा एंड द गवर्नमेंट दे दे कीप सेफ हियर या वन डे दे विल रिप्लेस इज द अगेन टू द दे विल ट्राई टू रीबिल्ड द बुद्धा या रीबिल्ड द बुद्धा बुद्धा का छोटा स्टैचू था ना उसके पार्ट्स हैं तो गवर्नमेंट ने क्या किया अभी इन सबको संभाल के रख रहे हैं और मे बी इन फ्यूचर वो इन पार्ट्स को कनेक्ट करके बुद्धा का दोबारा स्टैचू बनाए Salam. How are you? Chaturi? Kubasi. For Chaturi? Cam. Cam, cam. Cam, cam. भाई मतलब पूरी प्लानिंग के साथ बहुत बुरे तरीके से इसको डिस्ट्रॉय किया यार मैं धर्म से बहुत ज़्यादा परे हूँ लेकिन यार ऐसे कोई भी मॉन्यूमेंट डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए These are the drills which are done by Taliban? No. These? After the Taliban, the government wanted to rebuild it. Yeah. They did. بعد از سال 2003 After 2003 بامیان در لیست میراث جهانی بودا ثبت شد The UNESCO UNESCO Registered after 2003 Just see they said the Japan جور میکردی The Japanese, they wanted to rebuild the Buddha. Yeah. But because the concrete is not, they didn't accept, is they stop it. But Who didn't accept? It's the UNESCO. Yeah, yeah. But in the future, they wanted to try to rebuild it. So they are going to rebuild? With mud, maybe. With mud? Yeah. With mud, but this is a stone, yeah? No, this is not completely a stone. So it's a stone mixed with mud. Okay, this is like, sorry, they started cutting from the top, yeah? From the top they come down, yeah? Yeah. It's not built like from here to No. It's from like from top to down. Yeah. It was 38 meters long. Yeah. The height, yeah? मतलब जो जापानीज़ थे उन्होंने बुद्धा का रिकंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया था जैसे आप देख रहे हो ये दोनों टांगे बना दी थी कैसे कोई इन चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर सकता है और कैसे लोग पागल हो जाते हैं डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए यार किसी भी चीज़ को डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए और चाहे वो किसी भी धर्म की हो वाओ इट हैज़ द पेंटिंग्स या बट यू नो वी हैव अ Bad people. It's okay. Don't worry. और सबसे वाहियात तो वो लोग जो इन लोगों की बातों में आ जाते हैं मतलब कि आजकल लोगों को मैनिपुलेट करना इतना आसान हो गया है ना मतलब बीच में धर्म ले आओ हर कोई बंदा पागल हो जाएगा धर्म के पीछे मतलब कि अपना लॉजिक भूल जाएगा कॉमन सेंस भूल जाएगा जो आपसे भाईचारा होता है उसको भूल जाएगा बस धर्म को बचाना है इनको कहाँ जाएंगे धर्म को बचा के ये नहीं पता अगर कोई समझने वाला है अगर कोई सच भगवान में विश्वास रखता है तो भाई साहब भगवान आपको बचाएंगे आप भगवान को नहीं बचा सकते यार जिसने आपको बनाया उसको बचा लोगे क्या आप मुझे तो लगता नहीं है ये जो आप ऊपर देख रहे हो ये कुछ पेंटिंग्स बची हुई हैं बाकी तो सब डिस्ट्रॉय कर दी गई हैं अबाउट 16 और 17 सेंचुरी अगो एंड इट्स ऑयल पेंटिंग या आई डोंट नो Yeah, the structure. Yeah. The color. Yeah, yeah.
like the end of pen, like this. So these are colors, white color, brown color, gray color. And these are also old, yeah? Yeah. And these are some... Carvings, yeah? Designings. No, yeah. It's clay. It's clay? Clay, yes. Over... No, I can see. It's okay. ये पत्थर के अंदर काट के ऐसा नहीं है कि ये बनाया हुआ है ये पत्थर के अंदर छेद किए हुए धीरे धीरे कर करके और ऊपर से फिर पेस्ट लगाया मड का और उस मड के पेस्ट के ऊपर कार्विंग्स की हुई हैं यहाँ पर बुद्धा के स्टैचू होते थे तो बुद्धा के यहाँ पर आपको कोई भी स्टैचू नहीं मिलेगा सारे के सारे डिस्ट्रॉय कर दिए हैं और जो पेंटिंग्स थी वो भी लगभग डिस्ट्रॉय हो गई हैं और अगर लोगों के माने तो यहाँ के जो किंग थे वो रहते थे उधर बड़े बुद्धा के स्टैचू के पास और जो क्वीन थी वो रहती थी छोटे बुद्धा के स्टैचू के पास और बीच में ये जो केव ड्वेलिंग्स बनी हुई हैं इनके अंदर पूरी सिटी और ये देखिए आप पेंटिंग्स द बुद्धा इज डिस्ट्रॉयड फ्रॉम एवरीवेयर Yeah. यहाँ पर कुछ पेंटिंग्स बची हुई हैं लेकिन आप एक चीज नोटिस करोगे आप बुद्धा का चेहरा कहीं पर भी नहीं देख पाओगे हर जगह डिस्ट्रॉय कर दिया है ये दुनिया की सबसे पहली ऑयल पेंटिंग्स मानी जाती है आप यूँ मान लीजिए कि मैं यहाँ का राजा हूँ और मैं सुबह उठा और मैं बाहर निकल रहा हूँ और सुबह उठते ही सबसे पहले जो नज़ारा मैं देखने वाला हूँ पहले उन्होंने आरपीजी से ट्राई किया लेकिन आरपीजी कैनन थे उससे कुछ नहीं हुआ फिर उन्होंने अंदर खोद के डायनामाइट भरा है और फिर डायनामाइट से इन बुद्धा के जो स्टैचूज हैं इनको गिराया है यार पूरा शहर बसा हुआ था यहाँ पर तो मान लीजिए कम से कम 1000-2000 केव्स तो बनी हुई है यहाँ पर ड्यूरिंग द अटैक ऑफ तालिबान मोस्ट ऑफ द विलेजर्स लेफ्ट द विलेज या सो ड्यूरिंग दैट टाइम दे इमिग्रेटेड टू द अदर कंट्रीज लाइक पाकिस्तान ईरान या एंड आल्सो सम ऑफ देम दे वेंट अ लिटिल फार फ्रॉम द सिटी कुछ भी हो यार एक बात जरूर माननी पड़ेगी जो बुद्धिस्ट लोग थे उनका टेस्ट बड़ा मस्त था यार क्या लोकेशन चूज किए आप देखिए ना आप सुबह पहले उठे आप खिड़की पे गए और आपको सबसे पहले ये व्यू दिखता है तो उधर एकदम एंड दिख रहा है ना आपको माउंटेन का उससे भी थोड़े आगे तक है केव्स वहां से लेकर और इधर एंड दिख भी नहीं रहा मतलब कि माउंटेन के पीछे तक केव्स बनी हुई है तो ये पूरा एक शहर बना हुआ है आपका भाई अभी ऐसे एरिया में घूम रहा है जहां पर कभी तालिबान का सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस था और तालिबान ने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है ना वो इसी जगह को पहुंचाया है और आज आपका भाई आप लोगों की दुआओं और आप लोगों के प्यार और आप लोगों के सपोर्ट के कारण यहाँ पहुँच गया है सो बिग थैंक्स टू ऑल ऑफ यू जिन्होंने अपने चैनल को इतना बड़ा बनाया
اپنے چینل کو یہاں تک پہنچایا اور باقی ابھی تو منزلیں دور ہیں یار, ابھی تو صرف یہ 10ویں کنٹری ہے, 190 دیس ابھی بھی بچے ہوئے ہیں, تو ابھی تو سفر کی شروعات ہے. اور یہاں پر تھا بدھا کا بڑے والا اسٹیچو. اس اسٹیچو کی ہائٹ تھی 55 میٹرز. اور سب سے پہلے طالبان نے بڑے والے اسٹیچو کو ڈسٹروئے کیا اور اس کے بعد جو چھوٹے والا اسٹیچو تھا. ابھی اس کا ریسٹوریشن کا کام چل رہا ہے لیکن پتہ نہیں کیسے ہوگا کیسے نہیں. بھائی اس ٹائم پر نہ کوئی ڈرلنگ مشین ہوتی تھی نہ کچھ اور. یار اگر آج کے ٹائم میں بھی کوئی ایسی بلڈنگ بنتی ہے تو لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں بہت زیادہ, اور آج کل تو بھائی اتنی ٹیکنالوجی آ رکھی ہے کہ بھائی 2 مہینے میں ایسے اسٹیچو کھڑے ہو جائیں, لیکن اس ٹائم پر کچھ بھی نہیں تھا یار, کچھ بھی نہیں تھا. اور 55 میٹر تھوڑا نہیں ہوتا یار. ادھر جو آگے والا ماؤنٹین دکھ رہا ہے ادھر آ گیا چھوٹے والا اسٹیچو, اور ادھر آ گیا بڑے والا اسٹیچو, اور اب ہم جا رہے ہیں اوپر. وہ آپ کو چھوٹی چھوٹی کیوز دکھ رہی ہے نا وہاں پر. تو اوپر پہنچ تو گئے ہیں. اب بھائی جو آرکیولوجی والے بندے وہ بتائیے یہ کیا ہو سکتا ہے. ادھر یا تو راجا بیٹھتا ہوگا یا گوتم بدھ کا اسٹیچو ہوگا, تیسرا تو کوئی آپشن مجھے دکھ نہیں رہا ہے, اور باقی تو بھائی ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. بامیان کے اندر 1000 سے زیادہ بدھا کی پینٹنگس ہوں گی اور بہت زیادہ اسٹیچو ہوں گے, لیکن ایک بھی صحیح سلامت نہیں ہے. پوری پینٹنگ صحیح سلامت ہوگی لیکن جو بدھا کا مین فیس ہے وہ غائب ہے. سمجھ رہے ہو کیوں؟ یس. تو ہم نے ہماری بامیان کی چڑھائی پوری کر لی ہے. اور یہاں سے آپ ویو کو دیکھیے, اٹس امیزنگ. سب سے پہلے طالبان بامیان میں آیا تھا 1996 میں, تو 1996 سے لے کر 2001 تک جب تک یو ایس افغانستان میں نہیں آیا تب تک جو طالبان تھا وہ بڑے بڑے شہروں میں بھی تھا, لیکن یو ایس کے آنے کے بعد میں طالبان جو چھوٹے چھوٹے شہر نہیں جو چھوٹے چھوٹے گاؤں تھے ان کے اندر چلا گیا. اور ابھی بھی جیسے مہدی بھائی بتائیں, سو اسٹل لائک 50% آف افغانستان از انڈر دا کنٹرول آف طالبان, بٹ سم ٹائمز گوئنگ اپ سم ٹائمز گوئنگ ڈاؤن, لائک ٹوڈے از ناٹ ٹمارو مے بی اینڈ ڈے آفٹر ٹمارو مے ناٹ بی. آلویز یو نو دے طالبان دے ٹرائی ٹو اٹیک دی آرمی, یہ اینڈ جسٹ فار ون ڈے ٹو ڈے جسٹ دی آرمی جسٹ ڈیفیٹڈ دی طالبان اگین. اوکے لائک دس. سو موسٹلی لائک ریموٹ ایریاز, ناٹ دی سٹیز, ناٹ ان دی بگ سٹیز. یا تو افغانستان کے ساتھ سب سے گندی بات پتہ ہے کیا ہوئی, کہ افغانستان کی جو جیوگرافیکل لوکیشن ہے, افغانستان ایک حساب سے ایشیا کا ہارٹ مان لو آپ. ایک طرف ہو گیا پورا مڈل ایسٹ, اور پھر اوپر ہو گیا سینٹرل ایشیا, ایک طرف ہو گیا انڈیا چائنا. تو اگر آپ افغانستان کے اوپر کنٹرول کرتے ہو تو جو نیبرنگ کنٹریز ہیں یعنی آپ لگ بھگ پورے ایشیا کے اوپر ڈھنگ سے کنٹرول کر سکتے ہو. جو نارمل لوگ ہیں نا وہ کہیں پر بھی لڑائی نہیں چاہتے, وہ ایک نارمل زندگی جینا چاہتے ہیں. یار آپ اپنے انڈیا میں دیکھ لو, ایک نارمل آدمی کیا چاہتا ہے,
शादी हो जाए, बच्चे हो जाए, फिर बच्चों को पाल ले, बच्चों के पालने के बाद, बच्चों की शादी होने के बाद उनके साथ खेल लें और चैन से मर जाएं। किसको पड़ी है यार कि भाई आप यूँ बताइए, अगर भगवान है तो आप भगवान को बचा सकते हो क्या यार? जिसने पूरी धरती को बनाया, जिसने पूरी यूनिवर्स को बनाया, आप उस आपकी औकात है उसको बचाने की? नहीं है। और अगर भगवान नहीं है तो फिर हम लड़के हो रहे हैं। तो थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर ध्यान दो और बेफालतू में लड़ना बंद करो। और अगर मुझे पता है इस वीडियो में आप बहुत से कमेंट करोगे भाई ऐसा क्या है, भाई ये पावर गेम, आप पावर गेम को समझो। लोग पावर में रहने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और जाते हैं भाई। ये पहले भी होता था, ये अब भी होता है और ये आगे भी होता रहेगा। बस बात ये है कि हमें मैनिपुलेट नहीं होना है। लोग हो रहे हैं उनको थोड़ा अगर समझा सके तो हमारी ड्यूटी है कि यार उनको समझाएं। अगर वो नहीं मानते हैं तो भाई नुकसान तो उन्हें भी झेलना पड़ेगा। या तो बस आपसे यही कहना था मुझे। बाकी ये बात देखकर बहुत प्राउड फीलिंग आती है कि कभी अफगानिस्तान वॉज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ इंडिया, कभी कभी कभी। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए। और हाँ, जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करते, दिस इज़ माई इंस्टाग्राम आईडी, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। बस गाइज, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, आबाद रहिए, कीप ट्रैवलिंग एंड कीप एंजॉयिंग दिस ब्यूटिफुल वर्ल्ड। ये थे बामियान के बुद्धा, जिनके बारे में मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मैं यहाँ पर आऊँगा। यार यहाँ पर आने के बाद जो खुशी मिली है ना मुझे आज, लेकिन बहुत ज़्यादा दुख हुआ। अगर वो स्टैचू अगर मैं देख पाता तो यार एक बहुत बड़ी बात होती मेरे लिए, लेकिन क्या करें, धर्म के नाम पर वो स्टैचू भी बर्बाद कर दिए गए। तो यही है यार, बचो, संभलो और ठहरो, और जो भी डिसीजन लो थोड़े सोच समझ के लो। बहुत ज़्यादा ज्ञान हो गया। सो बाय बाय, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।